अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने हैदराबादी बेसन की डिलीशियस रेसिपी बनाई। सबसे पहले प्याज और कड़ी पत्ते को फ्राई किया, हरी मिर्च लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, उसको भी मैंने अच्छे से भूना। स्पाइसी मसाले लिए, उसकी भी मैंने सूखे ही भूने। फिर मैंने उसके अंदर हरा धनिया हरा पुदीना डाला, उसकी भी अच्छे से भुनाई की। 2 चम्मच मैंने बेसन लिया, उसका एक पतला घोल बनाया और उसको भी मैंने कढ़ाई में ऐड किया। इसको चलाते ही रहना है ताकि बेसन चिपक ना जाए, और जब तक तेल ऊपर ना जाए इसको तब तक पकाते रहना है। और देखिए हमारा बेसन रेडी है। साथ में मैंने समोसा स्टाइल पूरियाँ भी बनाई और रेडी हमारे बेसन की रेसिपी। कैसी लगी सब्सक्राइब करें, लाइक करें।